back my camera and friends. रुद्र ने डाली मेरे ऊपर मिट्टी. And friends watching me through camera. तो यार अभी लास्ट वीकेंड हम गए थे, कहाँ गए थे? ऋषिकेश. And for a change, he tried to shoot some vlog for you. तो चलो एंजॉय करो उस व्लॉग को, और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट. ना पसंद आए तो कोई बात नहीं यार, फर्स्ट मेहनत है उसकी. हैव फन एंड लेट्स एंजॉय. तो आज हम जा रहे हैं ऋषिकेश. सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग ट्रेन है शताब्दी से एंड इट इज़ पिच डार्क आउटसाइड. आई थॉट कि सूरज निकल गया होगा अभी तक, बट सूरज एकदम निकला नहीं है. एंड जो मेरा कलीग है ही हैज़ ऑलरेडी रीच्ड दिल्ली. मैं गाज़ियाबाद स्टेशन से मैं ट्रेन पकड़ूंगा. जो हमारी धर्मपत्नी है वो सुबह सुबह उठ के हमारे लिए ब्रेकफास्ट बना चुकी है, जो हम ट्रेन में खाने वाले. 2 शताब्दी में ब्रेकफास्ट मिलता है, बट आज का शेड्यूल ऐसा है कि वी माइट नीड अ लिटिल बिट ऑफ फूड. तो इनकी ऐसी वाली रूप बहुत रेयर आपको मिलेगी देखने के लिए. नहीं, बहुत ऐसे वीडियोस में इतनी अर्ली मॉर्निंग वीडियोस तो बहुत रेयर है जो बनाई गई है, राइट. सो स्टेशन पहुंच के मिलते. तो हम लोग पहुंच गए गाजियाबाद. वी हैव हमारे साथ है लव. ये क्या कहते हैं, लास्ट 4 साल से इज हेल्पिंग मी आउट इन माई प्रोजेक्ट्स. एंड रिसेंटली ये अहमदाबाद हो गया है प्रोजेक्ट के लिए, और आते ही फिर जा रहा है ऋषिकेश, टेरी, दोनों जगह. होपफुली आवाज़ सही आनी चाहिए. आवाज़ अगर कम आएगी तो फिर उसको वॉइस ओवर करना पड़ेगा. गाजियाबाद पहुँच गए. अब हम जा रहे हैं ऋषिकेश की तरफ. वेरी सून वी विल गेट आवर ब्रेकफास्ट एंड वी विल गेट इन टच. तो ये आ गई है शताब्दी की चाय एंड गर्म पानी एंड सम इंग्रेडिएंट्स. हो चुका है और ब्रेकफास्ट आ गया है. एंड बाहर का वेदर देखिए. ये हम लोग मुरादाबाद क्रॉस करके निकल रहे हैं आगे की तरफ. एंड सडनली इतना हैवी फॉग गिरा है कि जो काफ़ी सालों के बाद मैं देख रहा हूँ. जनरली ऐसे फॉग पहले दिल्ली में होता था, लेकिन अभी ऐसा फॉग है नहीं. विजिबिलिटी ऑलमोस्ट 0 के बराबर, और अभी सुबह के 9 बज रहे हैं. तो हम लोग ऋषिकेश पहुंच चुके हैं. अभी हम लोग अपने आर्ट ऑफ लिविंग के आश्रम में रुके हुए हैं. एक रात के लिए इधर रुकेंगे. वी आर वेरी लकी टू गेट ए रूम लाइक दिस. जनरली आश्रम में जाते हैं तो एट टाइम्स फाइट करना होता है, but I'm feeling very lucky and very blessed that we have got a room. and मैं आपको रूम के जो व्यू है and the wonderful view of our room, I will show you that view, how beautiful it is. So this is the view and इधर से गंगा एकदम क्लियर नज़र आता है. मॉर्निंग में आई विल टेक अनदर वीडियो एंड होपफुली उसमें गंगा और क्लियर नज़र आएगा. एंड थोड़ी देर के बाद आई विल गो टू द बैंक ऑफ द गैंजेस एंड विल मेक ए स्मॉल वीडियो फ्रॉम देयर.
Hey kid, don't ever let them get inside